क्या चीज? क्या चीज? पीस? वीडियो बना लिया। यस। क्यों? क्यों? वैसे बिरयानी पकती है। 1 कप दो मुझे, उधर से कप दो। एक कप कोई भी दे दी ना आप, खाना चल रहा है। कितनी बजे टाइम आता है? कितनी बजे टाइम आता है? सर्विस का तो पता नहीं है, मेरे दीदी को पता है। सर्विस नहीं पता। सर्विस का तो ऑनलाइन को नहीं पता। रिमोट को नहीं। Very good. Oh, I think it. This is good. Oh, good. Oh, good. Itu भैया का पैर है। itu भैया का पैर है। itu भैया का पैर है। ये लंच है, लंच टाइम। इसको वो अभी ये जैसे पैर हो गई है। ये लंच टाइम है ना। तो ना तो वो ये जैसे पैर हो गई है। बिस्कुट बनी हुई है ना। तो पैर हो गई है। हैं? तो पैर हो गई है। शाम को आना था। किसने शाम को आना था? मैंने। क्यों? मुझे लगा कि शाम है। अच्छा। तो मैं भी आगे से जाऊंगा। जी। उसके बाद इसको जाऊंगा। शाम को आना था। जी जी। एक साथ होती है।
वहाँ से प्लेट है, प्लेट क्लीन है। वो प्लेट इससे बड़ी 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 प्लेट क्लीन है। साइड पे बड़ी, ये वो ये दूसरी, हाँ ये गिलास दे दो। बनने वाली गोटियां पकड़ी है, बनती नहीं। वो देखो ना, आज तुम तो खाली करोगे हैं? अब अली वली के पापा बीमार होए ना, या कोई भी होए, हीटर चूल्हा रख के ना और ऑन करके ऊपर पानी की गागल भर के रख दिया करो चूल्हे के ऊपर। कमरा गर्म रहेगा और बंदा बीमार और भी होगा।